अचानक जहन में ख्याल आया कि औरत का अल्लाह ने कितना ख्याल रखा है। औरत माँ हो तो बेटे को खिदमत का हुक्म दिया, औरत बीवी हो तो शौहर को मुहब्बत का हुक्म दिया, औरत बहन हो तो भाई को हिफाजत का हुक्म दिया, औरत बेटी हो तो बाप को शफकत का हुक्म दिया। औरत का माना है छुपी हुई चीज़, ये जितना छुपी रहे उतना महफूज रहती है, बिल्कुल केले की तरह। केला जब तक छिलके में रहता है महफूज रहता है, छिलका उतार दो तो मक्खियां जान नहीं छोड़ती। औरत का हुस्न और उसका असली जेवर उसके पर्दे में है, जिसका हुक्म कुरान में भी है, नबी के फरमान में भी है।